ये देखो हम एक्सेस का पूरा इंजन ओपन कर दिया, हम फुल इंजन ओपन दिखाएंगे। देख लो ये बॉक्स है, इसमें सारे पार्ट पड़े हुए सब अलग अलग हो गए। ये देखो साड़े फाड़ के इधर उधर कर दिए, साइनेसल भी डैमेज हो गए। फुल गाड़ी बना के देनी है। देख लो इंजन का कवर वगैरह कैसे लग रहा है। क्रैंक देखो, क्रैंक में नॉर्मल सा प्ले है, ये देख लीजिए प्ले आ रहा है ना। रिपेयरिंग करवाना है क्रैंक भी। और इसके साड़े फाड़ के छूटे हुए ये कवर वगैरह है। और हम नेक्स्ट देखेंगे इसका फ़ैन वगैरह ये है। और ये रात में हम फिट करके देखो ये कितना क्लीन है। इसकी क्रैंक बनवा ली, फाड़ के देखो कैसे छो के चमका दी, एकदम पैटी पैक जैसे कर दिए। गाड़ी पड़ी है ये कंडीशन में। एक्सेस है ये 125 न्यू मॉडल है, BS6 इंजन है। ये क्रैंक रिपेयर करवाई है, इसकी डंडी नहीं डाली है, टाइमिंग चेंज की, ऑल ओवर सारी कीटे बीटे नहीं डाल के पेटी पैक वैसा बनाना है इसका इंजन। इसमें सब लेट का सामान रखा हुआ है, इसमें हेड रखा हुआ है, हेड वाल लिपिंग का सब काम हो चुका है। ब्लॉक पिस्टन तो शायद उधर कहीं पड़ा होगा, इस देखता हूँ इसमें। और क्या है, ये ब्लॉक पिस्टन है, ये रिपेयर कराया हुआ है। इसमें टाइमिंग चेन वगैरह ये सब नवी आ जाएगी।